ਹੈਲੋ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੇ ਵੈਲਕਮ ਸਾਰੇ ਸੱਜਣਾ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਤੇ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਪ੍ਰੀਤ ਬਾਣੀ ਰੀਐਕਸ ਅਸੀਂ ਵੀ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਵੀ ਤੇਰਾ ਦੱਸ ਸੋਣੀਏ ਤੇਰਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਯਾਰਾਂ ਬੇਲੀਆਂ ਨੂੰ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਸਤਾਈਦਾ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕੀ ਹੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕੀ ਹੀ ਬਾਤ ਹੈ ਆਪਣਾ ਗਾਲਿਬ ਜਾ ਗਿਆ ਯਾਰ ਅੱਜ ਬੜਾ ਸ਼ੇਰ ਸ਼ਾਇਰ ਕੀ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਹੈ ਕੀ ਨਹੀਂ ਗਾਇਸ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਮੈਂਟ ਸੀ ਇਹ ਪਿਛਲੀ ਸਾਡੀ ਹਸਬੇ ਹਾਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਸੀ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਉਸ ਸਵਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਜਿਹਾ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਪੋਇਟਿਕ ਜਵਾਬ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹ ਸ਼ਖਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਕਮੈਂਟ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕਾਜ਼ੀ ਰਸ਼ੀਦ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਕਾਜ਼ੀ ਰਸ਼ੀਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ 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 ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਕਮੈਂਟ ਲਿਖਿਆ ਗਾਇਜ਼ ਅਸੀਂ ਉਸ ਵੀਡੀਓ 'ਤੇ ਇਸ ਕਮੈਂਟ ਨੂੰ ਪਿੰਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਮੈਂਟਸ ਵੀ ਆਏ ਸੀ ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਕਮੈਂਟ ਆਈ ਸੀ ਸੋਹਣਾ ਕਮੈਂਟ ਇਹੀ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਪਿੰਨ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਈ ਨੇ ਕਮੈਂਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਕਮੈਂਟ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋਵੋਗੇ ਕਿ ਇਹ ਪੜ ਲਿਆ ਜੀ ਚਲੋ ਜੀ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਜੀ ਆਇਓ ਚੈਨਲ ਤੇ ਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰ ਦਿਓ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਦਬਾਉਣਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਹੀ ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨਸ ਆਣਗੀਆਂ ਇਦਾਂ ਦੇ ਹੋਰ ਫਨੀ ਫਨੀ ਸਵਾਲ ਔਰ ਕੁਝ ਇਦਾਂ ਦੇ ਕੁਇਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਰਹੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਡੀ ਹਰ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਤੇ ਅੱਜ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਸੋਹਣੀ ਜੀ ਵਧੀਆ ਜੀ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਜੀ ਵੀਡੀਓ ਦੱਸੋ ਟਾਈਟਲ ਜੀ ਗਾਇਜ਼ ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਲਾਸਟ ਹਸਬੇ ਹਾਲ ਦੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਆਪਾਂ ਹਸਬੇ ਹਾਲ ਦੀ ਹੀ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸੋਹੇਰ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਬਣੇ ਨੇ ਸਪਾਈਡਰਮੈਨ ਤੇ ਉੱਡਣਗੇ ਜਾਲੇ ਸੱਟਣਗੇ ਦੇਖਦੇ ਕੀ ਕਮਾਲ ਕਰਨਗੇ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ ਐਂਟਰ ਬਣੇ ਰਹਿਣਾ ਤੇ ਛੜਕ ਨਾ ਜਾਏਗਾ ਵੀਡੀਓ ਪੂਰੀ ਦੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਪੂਰੀ ਦੇਖਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਛੜ ਕੇ ਚੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸੋ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਵੀਡੀਓ ਐਂਟਰ ਦੇਖੋ ਸਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰੋ ਸਾਨੂੰ ਵਧੀਆ ਅੰਦਰੋਂ ਹੈ ਨਾ ਹੱਲਾ ਸ਼ੇਰੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਤੇ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਆਜ ਹਮ ਆਪਕੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਹੈ ਤੀਨ ਸੁਪਰ ਹੀਰੋਜ਼ ਕੇ ਸਾਥ ਹਾਲੀਆ ਇਨਸਾਨੀ ਤਾਰੀਖ ਕੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਤਰੀਨ ਤੀਨ ਕਾਮਿਕ ਕੈਰੈਕਟਰਸ ਕੇ ਸਾਥ ਪਹਿਲੇ ਸੁਪਰ ਹੀਰੋ ਸੁਪਰਮੈਨ व्यूअर्स के दिलों पर राज करने वाले स्पाइडरमैन और उनके साथ बैठे बैटमैन और बैटमैन के साथ हमारे फैटमैन मेरा बाबू जी और इन सारे सुपर हीरोज की स्ट्रेंथ और शोभनेबाजी को यकजा किया जाए तो बनता है हमारी पुलिस का एक जवान ये गाड़ी स्ट्रेंथ है जब बार गेट आ रही है सिगरेट मंगन दी है ਉੱਤੇ ਹਟੇ ਮੇਰਾ ਕਮਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਖੱਜਲ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਸਿਗਰਟਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਡੱਬੀ ਖਰੀਦਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸਿਗਰਟ ਮੰਗ ਕੇ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਦੋ ਡੱਬੀਆਂ ਪੀ ਜਾਂਦਾ ਸਲਾਮ ਹੈ ਪੁੱਤ ਤੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਬਾਹਰ ਸਲਾਮ ਨਾ ਮਾਮਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਾਬੂ ਜੀ ਅਸਾਂ ਕੁੱਟਣੇ ਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕ ਲਵਾਂ बावजूद तो मौसम भी अच्छा होता है और दाएं बाएं खूबसूरत खुशबूदार बोरे फिर रहे होते हैं इधर तो हुसन भी इतना और सजे खबे देखो क्या फिर रहा है हमारे सुपरमैन की तुम्हें खूबसूरती नजर नहीं यार सुपरमैन देखो भाई भाई एसी कट कर दो मेरी आधी तबीयत खराब है और हमारा बैटमैन देखो मेरा खोल के वेखो बेच कुत्ता तो नहीं ये की है जी तुम सब सुपर हीरोज में से ये जो हमारा बैटमैन है ये सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट है अच्छा इतने साइंसी अलूम है सबसे ज्यादा महारत ये रखता है अच्छा बाजी वाह की हाल जरा असल तो उसे कभी मुलाकात नहीं हुई मैं मशरूफ बहुत रहता हूँ जी मैं तो आपको पता है कभी छतों पे कभी दीवारों पे मैं भाई वो तुमसे ज्यादा मशरूफ रहता है अच्छा एक सेल्फ मेड बंदा है जो हर जगह उड़ के जा सकता है अच्छा बाजी वाह बड़ी गल है उड़ भी लेंगे मगर एडा वड्डा टेंडे ज्यादा उड़ने के बने बच्चिया बिस्कुट खो को खाता जी मेरी बात सुने जो ताकत बैटमैन के पास है वो आप दोनों के पास भी नहीं है ये किसी का दिमाग अपने कंट्रोल में करने की सलाहियत रखता है किसी का दिमाग तो आप कंट्रोल च कर लेंगे बिल्कुल अपना दिमाग नहीं है तो देखे और तू ही हटना के मैं लावा चित्र और मैं ना बंदे और को बहुत तो बहुत मारी गल सुनो साहब ये तो आज जमी गिदड़ी ने कल होया भैया स्पाइडरमैन 1962 में पैदा हुआ था चलो क्यों कह रहा है इस बार ने तुमने अपने 54 साल के होने का इतराफ तो कर लिया ना आई एम स्पाइडरमैन आई
नट जी जी आपके उधर बैठो पीछे कानून में बैठ है आता है पेड़ नौकर इस स्पाइडरमैन के लिए हमें तारीख का सबसे बड़ा मास्क तैयार करना पड़ा तो आपको फख्र भी करना चाहिए एडे मुंह वाला स्पाइडरमैन तो अमरीका को भी नहीं अच्छा तुम जो कह रहे हो ना कि मैं 54 साल का हूं और तुम्हारी पैदाइश 1962 में हुई है वो दोनों तुमसे कहीं ज्यादा सीनियर है ये जो तुम्हारे साथ बैटमैन बैठे हैं इनका किरदार 1939 में तख्लीक किया गया अच्छा है फलपाइनी खोता और तुम सबसे ज्यादा जो सीनियर है वो सुपरमैन है जो 1933 में पैदा हुए अभी लग रही है सबसे पुराने हम तो जिंदारे गए हैं तो पाकिस्तान उड़ उड़ के मैं काला हो गया मेरे पुराने फिल्मों देख तुम पता लगे और वेखिया ने तेरी पुरानी फिल्म भी चाचा एडा तो टाइटैनिक का लियोनार्डो वो की सी डुब के मरिया अच्छा जहां तक फिल्मों की बात है तो सुपरमैन का जो कैरेक्टर था दो तालिबे इल्मों ने तख्लीक किया था और उसके बाद वो कैरेक्टर और उसके राइट्स सिर्फ $130 में फरोख्त हुए थे देखो ना 130 ना उन किलो गोश्त होता जी और बाद में इसी कैरेक्टर पर करोड़ों डॉलर्स की फिल्में बनी बल्कि अभी जो हाल ही में बैटमैन की और सुपरमैन की इकट्ठी फिल्म आई है वो हॉलीवुड की हिस्ट्री की सातवीं महंगी तरीन फिल्म है मगर ये भी तो देखे कि दोनों ने मिलकर भी मेरा रिकॉर्ड भी तोड़ा मेरी महंगी तरीन छठी फिल्म है हाँ इसकी स्पाइडरमैन की छठे नंबर पे आए हाय तुमने 2002 में उसी फिल्म से $82 करोड़ कमाया था गर्लफ्रेंड मेरी $82 करोड़ फिल्म साहब ने कमाया मैंने तो उस नैश ने $82 भी नहीं दिते मैं तो कला के किरलियां खजल हूं फिर तेन मैं की दसा मेरे को की हो सही नहीं यार तुमने मुआवजा तो लिया होगा ना मुआवजा है और पाकिस्तान आया हूं प्रोड्यूसर ने बुलाया सही सरवर ने और मैं वापसी का किराया तो कहते कल तू स्पाइडरमैन उड़ के टुर गया और मैं क्या हजार कर अगे मैं उड़ के आया दो बारी मैं तारा च फसे जी पाकिस्तान झूठना को आसान काम है सारे महल के मुंडे डांगा ढांगे फड़ के आ गए स्पाइडरमैन लड़न वास्ते ढांगे मार मार के इधरों सारा स्पाइडरमैन ही पाड़ छड़े मुड़ के मेरे को उड़िया ना जाए मैं फिर खब्बे मोड़े नाल कदी बनी बड़ी मुश्किल उठ के मैं दर्जी को गया तो इधरों बसा मरवा के पहुंचे एक्सक्यूज मी मैंने तो पाकिस्तान आके बहुत एंजॉय किया मैं तो उड़ता उड़ता कौमों से बातें करता आता हूं मैंने तो खाला चीर को रास्ता नहीं बताया मैंने ये शेरा कोड है ओह माय गॉड मैं आखे में बहुत डिस्टर्ब हुआ हूं मैं सा लेने वास्ते थले उतरे एक बंदा मैंने कहना भाजी सारे गटर से खोल दियो देखो ना सबसे अमीर सुपर हीरो है तो पाकिस्तान के लोग गटर खुलवा दे कहे अमीर हो तुम कोठिया के खज्जल होते हो तारा च वजन दे हो कंधा से चढ़ते फिरते हो जाके तुम चार पैसे कमा मैं पाकिस्तान का सुपरमैन हीरो जरा इको जगह उत्ते खिलाओ के शाम को 5-7 हजार रुपया कमा के ले जाना कोठा च खिलो के तेन लोग सह लैन के पैसे देते हैं एक्टिंग के पैसे देते हैं तुम भी देखते ही हो तो कपड़े मैं लगा लो ना पहला नहीं थो लगे सीधे ही हो गए बात तो उसकी ठीक है ना कि आप सारे फिक्शनल कॉमिक हीरो आप कोई दीवारें तो नहीं चढ़ सकते ना उड़ तो नहीं सकते कोई आप दीवार के आर पार तो नहीं देख सकते हकीकत में ना ओ मगर सर जी बच्चे हमारे समझते हैं कि ये सच्ची मुच्ची ऐसे काम करते हैं ये मोहतरमा कौन है यही तो मैं बताने आई हूँ जी आपको आने वाली नौजवान नस्ल जो है ना इन करेक्टरों ने खराब करके रख दिया है ये तो कैमरे के सामने झूठी मूठी चलांगे मारते हैं और मैं अपने बच्चों को जो आवाज दू वो भज के कोठे पे चढ़ जाता भज के मेज पे चढ़ जाता भज के मंजिया सारिया तोड़ दी मैं क्या बताऊं मंजियों के अंदर दौड़े नहीं बाकी बच्ची के बंदा मंजी को कसी लगे और ये तो आपके बच्चे का कसूर है ना अगर वो स्पाइडरमैन नहीं है नहीं कहीं कर सकता तो वो उसको क्या जरूरत है कहीं जाने की माई बच्चों की फिक्र छड़ तेन तो आप जुआ पड़ क्या बताऊं जी
एक बच्चे ने कोठे से छलांग लगाकर अपनी बाजू तोड़ा ली है, अभी तक ठीक नहीं हुआ। दूसरा उड़ने के चक्कर में डैम में जा बचा है, और तीसरा एक मिनट ठहरिए, पहले ये बता आपके बच्चे कितने हैं? माशाल्लाह 13। यार तुम्हें कैसे पता बच्चे उनके? छोटे मुंह वाली औरतों के बड़े बच्चे होंगे। पैसे कमाए सिर्फ ओनू कहती है मेरा पुत्र, मेरा पैसे ना कमाए कहती है मेरा है ही। तुम्हें बड़ी इन्फॉर्मेशन है उनके बच्चों की। जनाब सिर्फ इसके मतलब की नहीं, मैं सारे बच्चों के मतलब बड़ी इन्फॉर्मेशन रखता हूँ, मैं बच्चों का हीरो हूँ। सारा सारा दिन मेरे बच्चे इनकी अंतर जानों की फिल्में देखते रहते हैं, ना पढ़ाई ना लिखाई ना स्कूल जाना, बस एक बहुत है और एक उनके हाथ में वो टिक टिक करने वाला कंट्रोल होता है। ये तो बात ठीक है कि पूरी सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, पूरी दुनिया के बच्चों को आप लोगों ने, आपके कैरेक्टर्स ने ख्वाबों में रहना सिखा दिया। और जनाब ख्वाबों में रहना नहीं सिखा दिया, ख्वाबों की तकमील का हौसला दिया है हम लोगों ने। ये पॉइंट ऑफ व्यू भी ठीक है, इसलिए हम असल हीरो है। तुम्हारा हीरो तो सुता जी परात आ गई है, चावल वाली परात आ गई, बेड़ा करके मेरा मुंह काला कराने सौ के। मैं तो हैरान हूं ये देसी और इंग्लिश हीरोज को बातें कर रही है। बाजू से बड़ा पक्का लगा मैंने उठ के खा रहा। यार पखा तो ना एक कदम लुवा रहा, एक मिनट ठहर जा, ये तो मैं कान से चढ़ के बहा बहु जी मंगाओ जरा 18 डंडे वाली पौड़ी, 18 डंडे वाली तू केबल लाई, इन्हें जरा पता लगे थे स्पाइडरमैन आया। ऐसी भी कोई गल नहीं बहु जी, यह सारे खराब निकले असि अज ही सदीक के मुंडे हैं, यह साड़ी जो खराब निकले। असल में बाबू जी मेरा जो डायरेक्टर है ना वो हॉलीवुड रह गया, वरना उसने मुझे चढ़ा देना। असल बात तो यही है ना मेरे। हाँ आप नहीं चढ़ते तो डायरेक्टर चढ़ाऊंगा। और बीबी आम कोई भी नहीं चढ़ता, कोई ना कोई चढ़ाऊंगा ही तो बंदा चढ़ता है। किसी ने अयूब खान ने चढ़ाया, किसी ने भुट्टो ने चढ़ाया, तो किसी ने भुट्टो न चढ़ाया, किसी ने उत्ते चढ़न चिमरान खान का हाथ, किसी ने पिछे नवाज शरीफ का हाथ। बात सुनो, तुम स्पाइडरमैन हो या डॉक्टर सफदर महमूद हो? स्पाइडरमैन किताबों को तुम वही पढ़ दो। अच्छा ये इन कैरेक्टर्स की खूबी है, ये जितने भी कॉमिक हीरोज हैं सुपर हीरोज हैं, ये अपने जितने भी साइंसी अलूम है उन पर कमाल की दस्तरस रखते हैं। ये जो दरमियान में चौड़ा होकर बैठा हुआ बैटमैन, इसके पास जितनी भी सलाहियतें हैं उसकी बुनियाद जो है वो साइंस के सारे सब्जेक्ट, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सब पर बिना साइंस के सब्जेक्ट जो मेरा अपना ए ग्रेड थी। ये स्पाइडरमैन जितने साइंसी अलूम है उन पर मुकम्मल कमांड है। हाले मेरे प्रैक्टिकल के नंबर नहीं सर लगे तो ए ग्रेड थी, वरना ए प्लस होना सी। मैं कह जो तुम साइंस के एडे ही लैक्स हो तो फिल्मों में भी कम करना सी, किधरे जाकर डॉक्टर कदीर खान को कम कर दे। मेडिकल कॉलेज दाखला नहीं मिले, सिफारिश कोई नहीं सी, एक नंबर तो मेरा दाखला रह गया, मैं पागल हो गया। अच्छा उधर बैठे जा। इन कैरेक्टर्स के बारे में दिलचस्प बात यह है कि जब ये कैरेक्टर्स तख्लीक किए गए थे तो इनमें बेसिक जो एक क्वालिटी थी वो इनकी इनोसेंस थी, फिर धीरे धीरे ये कमर्शलाइज होते गए, इनमें खूबियों का इजाफा भी होता गया, फिल्में बनती गई, किताबें लिखी गई, नॉवल लिखे गए, फिर ये तेज होते गए। अब अगर सुपरमैन को देखो तो सुपरमैन शुरू में सिर्फ इसके अंदर एक क्वालिटी थी कि ये तेज दौड़ सकता था। आज इसके अंदर सुनने की ताकत एक आम इंसान से 100 गुना ज्यादा। मैं बहुत ऐसे से निका होता करना गर्म तेज पाता रहे हम तो बच्चे को लड़ते थे। फिर सुपरमैन में एक रेलवे इंजन जितनी ताकत है, नहीं सिर्फ ताकत ही नहीं रंग भी रेलवे इंजीनियर गई। और अल्टीमेटली सुपरमैन की सलाहियतें यहां तक पहुंची कि ये किसी चीज के भी आर पार देख सकता है। अच्छा वो नॉर्थ ने शादी आज रोटी खोल गई वो उदम दे चक्कर से रहा तो रोटी मुक जानी। रोटी का बज गए। ओए यार, ओए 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 ओए।
गाइस की गल करिए इस वीडियो की, अभी हमेशा कहने कि वीडियो हमेशा हसबे हाल की बेस्ट होंगी, राजी बेस्ट सी। कहते हैं कि इंजन हौली हौली तेज होता गर्म होता, बट अज चौथे गेट से स्टार्ट हुई थी वीडियो, अज स्टार्ट ही चौथे गेट से हुई है, तो खत्म भी चौथे गेट से हुई है। फुल ऑन कॉमेडी, अन्नेवा कॉमेडी। तो अगेन एना ने फिर एक वधिया सब्जेक्ट चुकया कि बई सुपर हीरोज की सारी मूवीज देख सारे देख, असं भी देखते, बच्चे भी देखते, व्डे भी देखते, हर कोई देखता, सब शौक है। बट बच्चे जरा देख के गलत कदम चुकते हैं, है ना, कि जिदा सा इंडिया के होंगे शक्तिमान चलता है, तो उन्होंने देख देख के लोग की करते, शक्तिमान उड़ता होंगे, है ना, तो लोगों को बचा जाता है। तो बच्चे ने की करना, छत पर जाके छाल मारते हैं कि शक्तिमान आ मैं बचा, तो इन जाना गई इंडिया के, तो सब शो ही बंद करना पैया इंडिया के, क्योंकि लोगों को लगता कि असली है। तो उ कह रहे थे कि उन्होंने दिखाया जी बिच लेडी भी आई से, उन्होंने कहा कि इदा बच्चे अपना नुकसान करते हैं, बिल्कुल ठीक है, इदा होंगे। तो इस चीज़ को देखना चाहिए, बट समझदारी देखना चाहिए, ये पॉजिटिव चीज़ा भी आदि, नैगेटिव भी आदि। पॉजिटिव आदि कि तुम चीज़ा देखते हो, मूवीज देखते हो उन्होंने, है ना, तो तुम देखते हो कि हाँ चंगे काम करते, लोगों को बचाते, बुराई को खत्म करते, अच्छाई में लेके आते, एक तो पॉजिटिव मिलता। एक होर कि ये किताबा भी कटते, कॉमिक्स भी कटते, तो ये बच्चों की रीडिंग भी इंप्रूव होती है, जिदा बच्चों ने कि सिर्फ टीवी पर ही देखना होंगे, बट इन्होंने की किया कि कॉमिक्स भी कटिया, ताकि बच्चों की हर बंद की वो रीडिंग भी बराबर की ही इंट्रस्ट रहे। तो हूँ अपने उत्ते पॉजिटिव लेना, नैगेटिव लेना, बट इदा चीज़ों को जरा कि सू हमेशा पॉजिटिव ही लेना चाहिए। सुपर हीरो दिमाग के आप सुपर हीरो बनो, अपने कमों तो सुपर हीरो बनो, उन्होंने देख के सुपर हीरो ना बनो, आई थिंक इदा ही होना चाहिए। तो वेरी नाइस सर, अमेजिंग हसबे हाल की वीडियो सूँ कदे नहीं खराब कदे, ओह मैं कहना अन्ने वर्ष सब तो कैंट कि लगा तुम सुपर हीरो छोटे होंगे बहुत घट देखते होंगे, मैं कार्टून देखने का शौक सी, तो मैं होर कार्टून भी देखती, ऐदा वाले कार्टून भी देखती होंगी सी। ते मेरा शुरू तो ही जे मैनू कोई पूछे कि हाँ कोई सुपर हीरो कार्टून देखे वो केड़ा फेवरेट है, तो मैं यही कहूँगी कि स्पाइडरमैन। और आई थिंक आज की डेट तक तुसी किसी ने भी पूछो, सब की पहली प्रेफरेंस स्पाइडरमैन ही होएगी। तो आई थिंक बहुत वधिया वीडियो सी, जिदा कि इन्होंने कहा कि स्टार्ट भी बहुत वधिया होया, फिनिश भी बहुत वधिया होया, विच विच आले भी थोड़ा जिहा, चलो नाले मैसेज भी सी। अजकल दे जिहड़े जनरेशन है या अजकल दे जिहड़े लोकी ने, वो इनफ्लुएंस ते बहुत चलते ने, कि कोई एक पब्लिक फिगर होवे या कोई ऐसा सुपर हीरो टाइप का कोई बनावे, मूवी बनावे, या कोई एक्टर भी होवे, है ना, जेड़ा कोई फॉलो ज्यादा करने लग पंदे आजकल दे, नहीं हां मतलब इन्फ्लुएंस जिवे असर होंदा किसे कैरेक्टर दा, तुहाडे सॉन्ग्स दे विच हो गया, साडे दा पंजाबी गाने चलदे, हां हथियारां दे गाने चलदे, हथियारां ते चलदे, इमोशनल डायलॉग्स बाद जो जो है अपना कैरेक्टर स्पाइडरमैन ने इधर चढ़ जाना उधर चढ़ जाना एक्शन करने, बहुत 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 ही वधिया सी, बहुत मजा आया गाइज। तो असी उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो तुहानू भी पसंद आएगी, तुसीं भी इंजॉय करोगे, तो नाल दे नाल असी दोवें भी तुहानू एक मैसेज देना चाहवांगे कि जे तुहाडी फैमिली च छोटे बच्चे ने वो वीडियोज़ देखते हैं, तो प्लीज़ अपने बच्चों का खास ध्यान रखो, इदा सीधा इन्फ्लुएंस ना हो जाओ किसी भी कैरेक्टर नाल, तुहाडी जिंदगी बहुत स्पैशल है, बहुत कीमती, अपनी जिंदगी का ध्यान रखो। तो गाइस बाकी सर इदा ही प्यार देंदे रहो, खुश रहो, सेहतमंद रहो, मैं नवा ब्रेसलेट बना के लेके आई। तो एनीवेज गाइज अपना ध्यान रखो, खुश रहो, सेहतमंद रहो जी, तो लैके हाजिर होने अगली वीडियो, तब तक लई सत श्री अकाल, खुदा हाफिज़।